नर्सरी के लाए हुए पौधे में कभी कभी हमको खूबसूरत प्लांट्स फ्री में मिल जाते हैं। जैसे ये साल्विया के पौधे में दिख रहा है, एक फाइकस के प्लांट्स में दिख रहा है और ये क्राइसैंथेमम के गमले में दिख रहा है। ये सभी पौधे जिनिया प्लांट्स हैं। बहुत खूबसूरत कलरफुल इसके फ्लावर्स आते हैं। मैंने सावधानी से इसको निकाल लिया है और एक फाइकस के प्लांट में है, मैंने इसको भी सावधानी से निकाल लिया है। देखो कितने प्यारे इसके रूट्स आ गए हैं। और एक क्राइसैंथेमम में है, 2-4 पौधे दिख रहे हैं, उसको भी मैंने अच्छे से निकाल लिया है। गमला तैयार किया है मैंने, उसमें रिपोर्ट कर दिया है।